एक जंगल में मोती नाम का हाथी रहता था। एक दिन उसका पसंदीदा रास्ता एक बड़े पत्थर से बंद हो गया। तभी चतुर गिलहरी वहां आई और बोली, मोती भाई, चिंता मत करो, मैं आपकी मदद करूंगी। गिलहरी ने अपने दोस्तों को बुलाया। सबने मिलकर जोर लगाया और धीरे धीरे पत्थर हिलने लगा। The stone was removed and the path cleared. The elephant thanked the squirrel and understood that छोटा हो या बड़ा मिलकर